हेलो एवरीवन, जय हिंद। स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल एजुकेशन व्यू में। आज हम बात करने वाले हैं बिहार कर्मचारी चयन आयोग प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा के बारे में कुछ नोटिस आया हुआ आज के दिनांक 18/6/2021 के डेट में। तो बात करने वाले हैं विज्ञापन संख्या 06060114 प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार न्यूनतम अर्हतांक के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके लिए आयोग द्वारा टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा शीघ्र आयोजित की जाएगी। तो दोस्तों, ये बिहार इंटर स्तरीय एग्ज़ाम के लिए जो टाइपिंग की परीक्षा होने वाली है उसका एक नोटिस जारी किया है। फर्स्ट देखते हैं क्या कह रहा है। टंकन जांच परीक्षा हिंदी एवं अंग्रेजी कंप्यूटर पर ली जाएगी, ये एक नोटिस है। सेकंड कहता है कि हिंदी टंकन जांच परीक्षा में मंगल फॉन्ट, ये ध्यान देने वाली बात है कि मंगल फॉन्ट के रोमिनेटिंग गेल कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। तो जो भी कैंडिडेट हैं वो इस तरह का तैयारी कर ले मंगल फॉन्ट के और रेमिंगेटन गेल के। ठीक है दोस्तों, और नोटिस में देखिए क्या दिया है। थर्ड की बात कर लेते हैं। तो थर्ड में कह रहा है कि हिंदी टंकन जांच परीक्षा में अभ्यर्थियों को 30 शब्द प्रति मिनट की गति से 300 शब्दों को 10 मिनट में अंकित करना है। मतलब हिंदी का जो टाइपिंग होगा वो 30 शब्द प्रति मिनट की गति से 300 शब्द को 10 मिनट में अंकित करना है, ये हिंदी के लिए। और अंग्रेजी की बात कर लें वहीं पर, अंग्रेजी की बात कर लें तो अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा में टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट के क्वेर्टी कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। तो अंग्रेजी टंकन के लिए क्वेर्टी कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं कि अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा में 35 शब्द प्रति मिनट की गति से 10 मिनट में कुल 350 शब्दों को अंकित करना है। नेक्स्ट देख लेते हैं नोटिस। फिर कहता है कि नेक्स्ट है आशुलेखन जांच परीक्षा में हिंदी श्रुति लेखन हेतु 80 शब्द प्रति मिनट की गति से कुल 320 शब्दों को 4 मिनट यानी कि 1 मिनट अतिरिक्त समय आरंभ में लेखापन जांच डिटेक्शन लेख की अवधि में आयोग द्वारा उपलब्ध कराए गए नोटबुक में संकेत लिपि में लिखना अनावश्यक है। फिर कहता है कि श्रुति लेखित लेखांक के टंकन हेतु कुल 20 मिनट मतलब कि 2 मिनट अतिरिक्त समय टंकन प्रारंभ करने की पूर्व शुद्धि हेतु दिया जाएगा। और फिर है कि अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट पर www.biharssscbis.nic.in पर देख सकते हैं। तो ये था फ्रेंड आज का बिहार एसएससी के बारे में कुछ नोटिस जारी किया है। जो मुख्य परीक्षा के बाद टाइपिंग की परीक्षा होने वाली है उसके लिए एक समझिए कि जल्द ही लेने वाला है इस टाइपिंग। तो जितने भी कैंडिडेट हैं हमारे वो तैयार हो जाएं अपने इस टाइपिंग के एग्ज़ाम के देने के लिए। तो ऐसे ही वीडियो मैं लाते रहूँगा फ्रेंड। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस पीडीएफ का लिंक मैं नीचे दे दूँगा, वहाँ से जा कर के आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।